It's a pleasure to be here and to talk to all these school leaders, my senior colleague from the profession, Dr. Bharadwaj, Dr. Sharma. I represent MIT World Peace University, Pune. I'm a professor in mechanical engineering, basically a hardcore, passionate teacher and researcher, and now working for the university to build external relations, so moving all around. MIT has a legacy of 4 decades. In fact, it is the first private professional institution started in Maharashtra. So the strategy of privatization, you know, started with MIT in Maharashtra in 1983. And my founder, who was a teacher, and the name indicates to my university because mine is a founding campus. It's a World Peace University. So peace carries a lot of things to become India as a Vishwa Guru. And with a global alumni support of 1 lakh plus alumni, what a indeed coincidence, the space where we are sitting in this hotel, Mr. Vikram, who is MD and CEO of this hotel, is my student. He did mechanical engineering from my school, did MBA, and now he is running successfully. Yesterday I had an opportunity to talk to Mr. Sanjeev Bhatt, who is currently posted in Kashmir, and he is superintendent of police. Earlier he was posted in Jammu, but now he is working in Kashmir. He is also my student working here. So a lot of context required to understand the feelings of the students, children, and to make them, you know, responsible in the curriculum nicely, to understand the needs, personalization of each and every student, and to deliver accordingly. And it will also save a lot of time. You and me as a teacher are wasting now in administrative activities with the changing needs of the education. So what AI will facilitate basically, usual, we are very different from each other. Our likings, personality, learning pace, style is different. But unfortunately, a teacher has to deliver considering on an average speed of learning of 30, 40, 60 students in the classroom, wherein we could have missed some of the concepts which some children could not grasp. AI will help us to understand their needs and differentiated as well as individualized learning. When I was in college, everything was compulsory for me to study. It was not defined pattern. Now it's not like that. If you come to higher education system, and with what we are changing now with new education policy, learn. So he has to design his own basket, including selection of teachers. They have the authority to select subjects, teachers, and they can decide what they want to learn and at what pace they want to learn. So AI can help us. I am the Pro Vice Chancellor of Pimpri Chinchwad University, Pune. I want to thank Sunil Prajapati and Educators India for organizing such a wonderful event by calling very renowned principals from Jammu, Kashmir, even from Punjab. And it was really a very enlightening session. With the panel discussions, we got to know, we got to understand what actually are the problems and the issues in today's education system and how can we address them. बहुत अच्छा इवेंट था और हाथों से सम्मानित किया और उनको सम्मानित करके हम खुद बड़ा गौरवान्वित और सम्मानित महसूस कर रहे हैं। मेन पर्पस क्या था इस इवेंट का? आज एक्चुअली शिक्षक सम्मान समारोह था एक, हमने सारे प्रिंसिपल्स को इकट्ठा करके उनको सम्मानित किया और उन्होंने अपने कार्य क्षेत्र में जो बहुत बड़ा योगदान दिया है उसके लिए हमने उन लोगों को सम्मानित किया है और उन लोगों से आज पैनल डिस्कशन के माध्यम से, स्पीचेस के माध्यम से काफ़ी कुछ इंटरेक्ट भी किया है और वो चैलेंजेस समझे हैं जो आज की एजुकेशन इंडस्ट्री में हम लोग फेस करते हैं और उन्हें ये बताने की कोशिश की है कि वो जो कर रहे हैं वो इतना अच्छा काम कर रहे हैं और उसी तरीके से करते रहे तो इस देश को विश्वगुरु बनने से कोई नहीं रोक सकता। मैं पिंपरी चिंचवाड़ यूनिवर्सिटी की तरफ से जम्मू कश्मीर के लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि पिंपरी चिंचवाड़ यूनिवर्सिटी जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बच्चों के लिए बहुत बढ़िया स्कॉलरशिप स्कीम लेके आई है जहाँ हम बच्चों को 100% स्कॉलरशिप पे करते हैं और बच्चों को एक बहुत बढ़िया एनवायरनमेंट, मल्टीडिसिप्लिनरी एजुकेशन, चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के साथ एक अपडेटेड कटिंग एज करिकुलम प्रोवाइड करते हैं ताकि बच्चे अपना भविष्य बना सकें और अपने साथ साथ देश का भी भविष्य बना सकें। इट वॉज वंडरफुल। फर्स्ट ऑफ ऑल ड्यू कॉन्ग्रेचुलेशंस टू द ऑर्गेनाइजर्स एजुकेटर्स इंडिया, मिस्टर प्रजापति जी, ही हैज़ वंडरफुली ऑर्गेनाइज्ड एंड इन दिस इवेंट वी हैव एक्चुअली रेंडर्ड our thankfulness to all the educators, to all the teachers belonging to different schools. So this was all in all a very wonderful event. आज का इवेंट बहुत ही अच्छा इवेंट था। जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी की हम बात कर रहे हैं, भारत को विश्वगुरु बनाने की बात कर रही है, तो ये काफ़ी महत्व रखता है कि सारे टीचर्स जो है, शिक्षक जो है, एक साथ आए, भले ही वो स्कूल के टीचर्स हो या कॉलेजेस के हो या यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स के हो, सब मिलके सोचना चाहिए क्योंकि हम लोगों ने काफ़ी नीतियों में बदल किया है केंद्र सरकार ने और उन नीतियों का अगर ठीक से परिचालन करना है
तो सबको एक साथ में आकर समझना पड़ेगा कि स्कूल एजुकेशन में क्या उससे प्रभाव होगा, उसका क्या बदल होगा। वैसे ही वो जब बच्चे कॉलेजेस में यूनिवर्सिटी में जाएंगे तो उसमें क्या उसमें बदल होंगे। अगर हम एक साथ बैठ के अगर ये सोचते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी को हम ठीक से इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। और जो प्रधानमंत्री जी का सपना है 2045 भारत का, जब हम 2047 भारत का, जो हम 100 साल पूरे करेंगे आज़ादी के, तो वो हम अचीव कर पाएंगे। देखिए, आज का एजुकेशन सिस्टम बदल रहा है, ये नए जनरेशन्स के बच्चे हैं, तो मेरा मैसेज यही रहेगा कि लर्निंग एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाए, टीचर्स को क्रिएटिविटी को, जो प्रिंसिपल्स हैं मैं उनसे प्रार्थना करना चाहूँगा कि जो भी टीचर्स हैं उनको क्रिएटिव होने दीजिए, उनको एक्सपेरिमेंट करने दीजिए, बच्चों के साथ अलग अलग चीज़ें ट्राई करने दीजिए। कुछ चीज़ें सक्सेस होंगी, कुछ फेल्योर होगी, लेकिन उसमें से ही हम लोग सीखेंगे, बच्चे सीखेंगे। और पहले जैसे अब पूरा क्लासरूम टीचिंग नहीं रहा, तो ये हम सब शिक्षकों का दायित्व है कि ज़्यादा से ज़्यादा लर्निंग एनवायरनमेंट कैसे बच्चों को हम प्रोवाइड कर सकते हैं, इसके बारे में सोचना पड़ेगा। टेक्नोलॉजीज टूल आते जाएंगे, जाते जाएंगे, लेकिन जो एजुकेशन का कोर है, इथिक्स है, कोर वैल्यूज़ है, वो हमको बच्चों को पढ़ाना पड़ेगा, तभी वो देश का एक अच्छा नागरिक बन पाएगा। Ended this conclave. Anyway, I was also part of this, and it was really wonderful. The panel discussions were very interactive, and basically, what we learned is that we should teach our children to learn themselves, explore creativity, and with that, they can do wonders in their life. So, we need to teach and inculcate moral values in the children also. Thank you. HOD Chemical Engineering over there, and I joined this program today. It was really a nice experience, and I found it is a knowledgeable program for, and such type of program should be there, because it will enhance the level of thinking of the school administration, so that we can percolate it to the children, and the children can get the advanced knowledge. That means they will be ready for such type of AI technology that is coming up right now. In the higher institute and higher studies, it is a very essential factor nowadays, and we should introduce our children at that level about this AI technology, ML technology, right? And this will be really a fruitful thing in the future. So I am again I want to thanks to all organizers for arranging this event, and thank you very much. आज का इवेंट एजुकेटर्स इंडिया ने ऑर्गेनाइज किया है, और ये स्कूल टीचर्स एंड प्रिंसिपल्स समिट है। इट वाज अ समिट जहां ग्लोबलाइजेशन ऑफ हायर एजुकेशन पर हम लोगों ने डिस्कशन किया, और आज बहुत सारे प्रिंसिपल्स और स्कूल रिप्रेजेंटेटिव्स यहां आए, उन सभी के साथ बहुत अच्छे पैनल डिस्कशंस हुए जिसमें हम लोगों ने इंटरेक्ट किया। एजुकेटर्स इंडिया की तरफ से मिस्टर सुनील प्रजापति हैं, जिन्होंने इन सारे प्रिंसिपल्स को अरेंज किया, इन सभी को एक प्लेटफॉर्म पर लेके आए। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, जिसे इन्होंने बड़े सुचारू रूप से निभाया, इसके लिए इनको साधुवाद है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज का जो इवेंट हुआ है, ये इवेंट अगर हर 6 महीने पर जम्मू में और कश्मीर में होता रहे, तो हम जो ये कहते हैं कि जम्मू कश्मीर बाकी के देश से कटा हुआ है, थोड़ा सा भिन्न है, मैं कहता हूँ हम सब एक प्लेटफॉर्म पर आएँ, एक स्ट्रीम पर आकर डिस्कस करें, और ये बात करें कि एजुकेशन को और कैसे स्ट्रेंथन किया जा सकता है, कैसे मजबूत किया जा सकता है। अभी एक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में इम्प्लीमेंट हुई है, और हम सब आज बैठकर यही डिस्कस कर रहे थे कि कैसे मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन, कैसे चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, किस तरीके से ट्रांस डिसिप्लिनरी एजुकेशन सिस्टम को हम अपने एजुकेशन सिस्टम में इम्बाइब कर सकते हैं, और कैसे हम उसको और स्ट्रेंथन कर सकते हैं। न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर भी बातचीत की गई आज। हाँ, आज न्यू एजुकेशन पॉलिसी पे काफ़ी बात हुई। जो न्यूएंसेस न्यू एजुकेशन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के हैं, वो सब डिस्कस किए गए कि किस तरीके से स्टूडेंट्स का होलिस्टिक डेवलपमेंट हो सकता है, और हमें क्या अपनी शिक्षा पद्धति में अपनाना चाहिए, इस सब पर भी बहुत बात हुई। देखा गया कि इस बार जम्मू के प्रिंसिपल भी थे और आउट ऑफ जम्मू से भी आए थे, पंजाब से। जी, इस बार जम्मू से प्रिंसिपल्स थे, पंजाब से प्रिंसिपल्स थे, और सबसे जो अच्छी चीज़ लगी कि सारे प्रिंसिपल्स बड़े एंथुजियास्टिक थे, मतलब किसी ने कोई रेजिस्टेंस, कोई रिजर्वेशन शो नहीं किया, और आगे बढ़कर अपने मुद्दे, अपने चर्चाएं, जो बातें की भिन्न मुद्दों पर, वो बड़े खुल के बातें की, और हम सब इस कंक्लूजन पर पहुंचे कि हम सब मिलकर देश की शिक्षा व्यवस्था को और सुदृढ़ बना सकते हैं, अगर हम इन सारी चीज़ों को इस तरह की मीटिंग्स में। तो रिक्वेस्ट करूंगा एजुकेटर्स इंडिया से कि इस तरह के आयोजन ये बार बार करते रहें, ताकि हम सब एक प्लेटफॉर्म पर आके इन चीज़ों को डिस्कस कर सकें।
attending. They were not turning on their cameras. And I felt a big dollar in all of us. Thank you. Abhi, student vice principal. And CAE. His passion for teaching is matched by his dedication to research, evident in his extensive publication record, including over 100 research papers. We cannot take the names of all the papers over here. And two books, Dr. Kakandikar's Administrative Powers is Equality Notable, with over 12 years of leadership experience in various capacities within the academics. We rarely get this kind of opportunity to listen to the words of such a great personality.